दोस्तों अभी देख सकते हैं दीदी झाड़ू लगा दी है। झाड़ू लगाने के बाद देखिए चूल वूल हमारे घर पे मतलब क्या कहते हैं माटी लगाया गया है। और दोस्तों देखिए अभी हम धूप में बैठे हैं क्योंकि दोस्तों ना हमको सर्दी बहुत तेज़ी से पकड़ा है, इसीलिए हम धूप में बैठे हैं और मेरा सर बहुत तेज़ी से दर्द कर रहा है। और दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताइए कि हमको खांसी बहुत ज़्यादा आ रहा है कि हम क्या चीज़ खाएं कि जो मेरा खांसी ठीक हो जाए, क्योंकि खांसते हैं ना तो पेट पे बहुत ज़्यादा जोर जाता है।